Hello students, how are you? In my previous lecture, I explained graphical representation of motion, and today I will explain equation of motion and their derivation with the help of graph. Students, as we know that in the motion, we are having displacement or distance denoted by S. Initial velocity by which object starts moving is denoted by U. And final velocity which is acquired by the object is V. And during his motion, if its acceleration is A, then we can relate these all the terms. These relations will be known as equations of motion. And now I am going to discuss the topic equations of motion. Students, as I already told you, that U, V, A, T, S are initial velocity, final velocity, acceleration, time and distance. Then there are three equations of motion. The first one is V is equal to U plus A, T, and this relation is velocity time relation. Second equation is S is equal to ut plus half at square, and this relation is position time relation. And the third equation is v square is equal to u square plus 2as, and this is your position velocity relation. Students, you know very well that the difference between distance and displacement. Distance is a scalar, displacement is vector. And similarly, you also know the relation difference between speed and velocity. Speed is a scalar and velocity is vector, because of velocity is the speed with direction. Right? So now I am going to derive first equation of motion with the help of graph. The equation for velocity time relation. Yes, velocity time ka relation show karne wali equation main batane ja raha hun. Students, we are supposed to derive this equation with the help of graph, and therefore a graph is plotted here. And graph is plotted between time and velocity. Yes, on the x-axis there is time, on the y-axis there is velocity. Yes, okay. An object moves from point A. This is the point. And what this indicates, students, agar ye yahan se shuru karta O se, तो ये जीरो वेलोसिटी से शुरू होता और ग्राफ हमारा यूं जाता, ठीक है ना? इस कंडीशन में हम कहते कि ऑब्जेक्ट की इनिशियल वेलोसिटी क्या है, जीरो, रेस्ट से शुरू हो रहा. लेकिन मैंने पॉइंट कंसीडर किया है ए, एंड देयरफॉर दिस पॉइंट इज ऑफ द इनिशियल वेलोसिटी, एंड ऑब्जेक्ट इज नॉट एट द रेस्ट, एंड वेलोसिटी इज यू. दिस ग्राफ इज showing that the velocity is increasing with the time, right? And therefore, starting from O to point C, time taken is small t. O से C तक का समय small t है, और इस समय में ये object A से B तक पहुंच जाता है. तो इसका मतलब initial velocity क्या है, u, और v, B क्या है, B पे क्या है, final velocity, और वो क्या है, v, ठीक है. a पॉइंट डिनोट करता है इनिशियल वेलोसिटी को, जो कि जीरो नहीं है,
और E पॉइंट डिनोट करता है फाइनल वेलोसिटी को जो कि V है, और A से B तक पहुंचने में हमको टाइम लगता है T। अब क्या करते हैं हम लोग, देखो पॉइंट B से X एक्सिस पर परपेंडिकुलर ड्रा करते हैं, पॉइंट हमको C मिलता है। इससे पता चलता है कि टाइम O से C तक का इन्वॉल्व हो रहा है, और इसी तरीके से पॉइंट B से एक्स एक्सिस यानी वेलोसिटी वाली एक्सिस पर परपेंडिकुलर ड्रा करते हैं जो कि पॉइंट ई पर मिलता है, और जिससे हमें पता चलता है कि ओ से ई तक की वेलोसिटी फाइनल वेलोसिटी वी है। स्टूडेंट्स लिसन, अगर हम इसमें एक्सप्लेनेशन करते हैं, ये A, E, B, D, C, O ये सारी टर्म्स क्या है, तो इसको एक्सप्लेन करने के लिए मैं आपको सबसे पहले बताना चाह रहा हूं कि ऑब्जेक्ट इनिशियल वेलोसिटी U जो कि नॉन जीरो है से मूव कर रहा है, बाकी चीजें मैं आपको बता चुका हूं। ठीक है स्टूडेंट्स, इट इज शोन इन द ग्राफ दैट वेलोसिटी टाइम ग्राफ इज अ स्ट्रेट लाइन विच शोज दैट द मोशन इज यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन, मीन्स वेलोसिटी यूनिफॉर्मली इंक्रीज कर रही है, और एक्सेलरेशन क्योंकि वेलोसिटी इंक्रीज कर रही है तो एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हो रहा है, और यह मोशन यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन है। अब जरा हम ग्राफ को चेक करते हैं, जैसा कि दिया हुआ है ओ ए इज इक्वल टू सी डी इज इक्वल टू यू, ओ ए ओ दिस इज वाई एक्सिस एंड एट पॉइंट ओ इट इज ओरिजिन देयरफॉर वेलोसिटी इज जीरो एंड एट पॉइंट ए इट्स वेलोसिटी इज इनिशियल वेलोसिटी यू एंड देयरफॉर ओ ए विल बी व्हाट इनिशियल वेलोसिटी यू, और क्योंकि ये आपको पैरेललोग्राम दिखाई दे रहा है रेक्टेंगल दिखाई दे रहा है तो इसके अपोजिट की साइज इसके इक्वल है, तो इसका मतलब ओ ए इज इक्वल टू सी डी इज इक्वल टू यू, ये मैंने यहां लिखा है, और यू क्या है इनिशियल वेलोसिटी। यस अच्छा, ओ ई इज द वी एट पॉइंट ई इट इज मेंशन्ड वी दैट इज द फाइनल वेलोसिटी एंड देयरफॉर ओ ई इज इक्वल टू बी सी या सी बी एंड दिस इज इक्वल टू वी विच इज फाइनल वेलोसिटी। यस एंड टाइम फ्रॉम ओ टू सी इज इक्वल टू ए डी एंड विच इज टाइम टी, यानी ओ सी इज इक्वल टू ए डी इज इक्वल टू टी। स्टूडेंट्स समझ में आ गया? ओके स्टूडेंट्स, इफ वी डिस्कस अबाउट द डिस्टेंस बी डी which is written here, B to D is what? You can find this BD by subtracting CD from BC. और वही मैंने लिखा है BD is equal to BC minus CD. BC minus CD is equal to BD. ठीक है? अच्छा, D पे वेलोसिटी U है, B पे वेलोसिटी V है, तो B टू D क्या हो जाएगा? V माइनस U, दैट इज द चेंज इन वेलोसिटी। और जो हम यहां पर करते हैं BC इज V एंड CD इज U, तो BD इज इक्वल टू BC माइनस CD, BC इज V, CD इज U, ऊपर दिया हुआ है, तो देयरफॉर BD इज इक्वल टू V माइनस U, और V माइनस U क्या है? चेंज इन वेलोसिटी, फाइनल माइनस इनिशियल। तो BD टर्म क्या मिला मुझे बी से डी तक का? दिस इज चेंज इन वेलोसिटी, राइट? अच्छा स्टूडेंट्स, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट इन दिस ग्राफ ऑफ यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन एक्सेलरेशन फ्रॉम पॉइंट ए टू बी कैन बी फाइंड बाय द रिलेशन A is equal to B D upon A
डी, बी डी अपॉन ए डी, बट बी डी इज वॉट, ए, तो स्टूडेंट्स ए इज इक्वल टू एक्सेलरेशन चेंज इन वेलोसिटी अपॉन टाइम टेकन एंड चेंज इन वेलोसिटी फ्रॉम ए टू ई, यानी ई ए दैट इज ए एंड टाइम टेकन ओ टू सी दैट इज ए डी, तो ए अपॉन ए डी। ए क्या है, बी डी है, ए डी इज बी डी एंड ए डी इज वॉट, ओ सी, तो एट द प्लेस ऑफ ए एंड ए डी वी आर राइटिंग ए बी डी एंड ओ सी, यस। और बी डी क्या है, वी माइनस यू, तो ए इज इक्वल टू वी माइनस यू, और ओ सी क्या है, टी, तो ए इज इक्वल टू वी माइनस यू अपॉन टी, यस। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे वी विल गेट वी माइनस यू इज इक्वल टू ए टी, यानी वी इज इक्वल टू यू प्लस ए टी। स्टूडेंट्स दिस इज फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन एंड नोन एज वेलोसिटी टाइम रिलेशन, दिस इज वेलोसिटी टाइम रिलेशन, क्लियर स्टूडेंट्स। ये जो ग्राफ वेलोसिटी टाइम का है ना, इसी ग्राफ की हेल्प से हम रिमेनिंग टू रिलेशंस को फाइंड करेंगे, ठीक है। ये हमारा पहला इक्वेशन हो गया, v इज इक्वल टू यू प्लस ए टी। ओके स्टूडेंट्स, नाउ आई एम गोइंग टू डिराइव द सेकेंड इक्वेशन, दैट इज s इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, क्लियर स्टूडेंट्स। डायग्राम दैट इज द ग्राफ बिटवीन वेलोसिटी एंड टाइम इज शोन हेयर, एंड दिस ग्राफ इज एग्जैक्टली सेम एज इट वॉज इन द केस ऑफ इक्वेशन नंबर वन, दिस ग्राफ। स्टूडेंट्स यू विल राइट दिस कंप्लीट स्टेटमेंट बिफोर स्टार्टिंग द डेरिवेशन। आपने एक ग्राफ बनाया है, ग्राफ बना करके सेकेंड इक्वेशन या थर्ड इक्वेशन जो भी आप डेराइव करने जा रहे हैं, ये ग्राफ बनेगा तीनों में, और उसके बाद ये स्टेटमेंट पूरा कॉपी किया जाएगा, कंप्लीट स्टेटमेंट। यानी इनिशियल वेलोसिटी यू से ऑब्जेक्ट चलता है पॉइंट बी तक, वी वेलोसिटी गेन करता है इन टाइम टी विद यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन ए, जो कि उस स्टेटमेंट में लिखा है। स्टूडेंट्स आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू इन माई प्रीवियस लेक्चर दैट विद द हेल्प ऑफ वेलोसिटी एंड टाइम ग्राफ वी कैन फाइंड डिस्टेंस, यस, याद आ रहा है? ओके, विद द हेल्प ऑफ वेलोसिटी टाइम ग्राफ वी कैन फाइंड डिस्टेंस बाय फाइंडिंग द एरिया इनक्लोज्ड, यस, याद आ गया ना? वेलोसिटी टाइम ग्राफ में जो ग्राफ दिया हुआ ए से बी तक का, या जिस पॉइंट तक का पाना है, उस ग्राफ के बिलो टाइम एक्सिस के बीच का जो कवर्ड एरिया होगा दैट विल गिव द डिस्टेंस, यस। ये इक्वेशन, ये जो हम डिराइव कर रहे हैं इक्वेशन फॉर पोजिशन टाइम इक्वेशन, पोजिशन का मतलब डिस्टेंस, तो डिस्टेंस एस इज गिवेन बाय द रिलेशन S इज इक्वल टू एरिया ए बी सी ओ ए, कुछ भी बोल दो, ओ ए बी सी ओ, कुछ भी, ये जो शेडेड पोर्शन है इसका एरिया निकालना है। मैंने यहां पर लिखा है एरिया, डिस्टेंस S इज इक्वल टू एरिया ए बी सी ओ ए, ये फाइंड करना है। ये क्या है, दिस इज ट्रेपेजियम, अगर फॉर्मूला मालूम है तो ठीक, नहीं मालूम है तो हम एरिया कैसे निकाल सकते हैं, हम इस पर्टिकुलर केस में इस कंप्लीट एरिया को डिवाइड करेंगे दो पार्ट में, वन एरिया ए बी डी प्लस एरिया ए बी ए डी सी ओ, वन ट्रायंगल एंड सेकेंड रेक्टेंगल, और इस ट्रायंगल का एरिया और रेक्टेंगल का एरिया जोड़ देंगे दैट विल गिव द एरिया ऑफ दिस ट्रेपेजियम, दिस कंप्लीट एरिया,
राइट। तो मैंने लिखा है एरिया ए बी सी ओ, ए बी सी ओ ए इज इक्वल टू एरिया ए डी सी ओ यानी रेक्टेंगल का एरिया प्लस एरिया ए बी डी। इसका एरिया क्या होता है एल इंटू बी यानी ओ ए इंटू ओ सी, ओ ए इंटू ओ सी। और ट्रायंगल क्या क्या होता है हाफ इंटू बेस इंटू हाइट। तो हाफ बेस क्या है ए डी, हाइट क्या है बी डी, हाफ ए डी इंटू बी डी। यस स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको मालूम है ओ ए क्या है यू, ओ टी क्या है ओ सी क्या है टी, मैंने रख दिया प्लस हाफ ए डी इंटू बी डी। ठीक है, एडी क्या है एडी तो टी है लेकिन बीडी का प्रॉब्लम आ रहा है, बीडी क्या होगा। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, हमें मालूम है कि एक्सेलरेशन ए इज इक्वल टू बी डी अपॉन ए सी। पिछले केस में बताया था ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में एक्सेलरेशन ए इज इक्वल टू बी डी अपॉन एडी, मैंने यहां लिखा हुआ है ए इज इक्वल टू बी डी अपॉन एडी। बीडी क्या है वेलोसिटी चेंज और एडी क्या है टाइम, तो वेलोसिटी चेंज अपॉन टाइम क्या होता है एक्सेलरेशन। तो ए इज इक्वल टू बी डी अपॉन एडी, तो बीडी इज इक्वल टू एडी इंटू ए। अब ये बीडी की वैल्यू हम यहां रखते हैं तो एस इज इक्वल टू यूटी प्लस हाफ एडी इंटू बीडी की जगह एडी इंटू ए, और ये क्या हो जाएगा यूटी प्लस हाफ एडी स्क्वायर इंटू ए। और एडी इज इक्वल टू ओ सी इज इक्वल टू टी, तो उसकी जगह टी स्क्वायर हो जाएगा एंड एस इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर। क्लियर, एंड दिस इज योर सेकेंड रिलेशन। तो स्टूडेंट्स फॉर द सेकेंड रिलेशन एस इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर हम लोगों को क्या करना है, इस ग्राफ में ए बी सी ओ ए पोर्शन का एरिया निकालना है, जिसके लिए इसको हमको दो पार्ट में ब्रेक करना है, एक ट्राइंगल और एक रेक्टेंगल, और दोनों का फॉर्मूला पुट करने के बाद सारी वैल्यूज ओ ए ओ सी ए डी बी डी निकाल के रख देंगे और हमको एस इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर का रिलेशन मिल जाएगा। क्लियर, कोई डाउट? ओके ओके स्टूडेंट्स, नाउ आई एम गोइंग टू डेराइव थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन, दैट इज वी स्क्वायर इज इक्वल टू यू स्क्वायर प्लस टू ए एस विद द हेल्प ऑफ ग्राफ। एज इट इज शोन इन द ग्राफ दैट दिस इज ग्राफ बिटवीन वेलोसिटी एंड टाइम, द सेम ग्राफ विच वॉज इन द केस ऑफ प्रीवियस टू इक्वेशंस। ये हमारा ग्राफ वही ग्राफ है जो पहले दोनों कंडीशंस में था। सबसे पहले हम इस ग्राफ को एक्सप्लेन कर देंगे। इनिशियल वेलोसिटी u से स्टार्ट करता है, पॉइंट बी तक जाता है, एट दैट टाइम इट्स फाइनल वेलोसिटी इज v, ओ ए इज इक्वल टू सी डी इज इक्वल टू यू, ओ ई इज इक्वल टू बी सी इज इक्वल टू वी, ए डी इज इक्वल टू ओ सी इज इक्वल टू टी, जो कि आपने फर्स्ट इक्वेशन में डेराइव किया है। ठीक है, फर्स्ट इक्वेशन में आपने यही तो लिखा है, और उसके बाद सबसे पहले आप ये ग्राफ बनाएंगे और जो फर्स्ट इक्वेशन में स्टेटमेंट लिखा है फर्स्ट पेज का उसको आप पूरा कॉपी कर देंगे। इसके बाद अब स्टार्ट होता है ये इक्वेशन का डेरिवेशन। देखो आपको मालूम है कि इन द वेलोसिटी टाइम ग्राफ वी कैन फाइंड डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय एरिया कवर्ड। यस, यही तो हम लोगों ने पिछले वाले में भी किया था ना, एरिया फाइंड किया था। ग्राफ मेरा वही है ए बी सी ओ ए, कवर्ड एरिया है वही ग्राफ है, सब कुछ वही है, तो दोनों में अंतर कैसे आएगा? अंतर यह है कि सेकेंड इक्वेशन में हमने जब एरिया निकाला था तो इस पूरे पोर्शन को दो पार्ट में डिवाइड किया था, एक ट्रायंगल एबीडी और दूसरा एडीसीओ, ये तो किया था। लेकिन अब हम इस इक्वेशन के लिए ये पूरा एरिया ट्रेपेजियम के फॉर्मूले से फाइंड करेंगे। ठीक है, तो स्टूडेंट्स
डिस्टेंस ट्रेवल इन टाइम टी बाय द ऑब्जेक्ट विल बी एस, देन एस इज इक्वल टू एरिया ऑफ ट्रेपेजियम ओ ए बी सी, इस पूरे ट्रेपेजियम का एरिया। अब हम इसे ब्रेक नहीं करेंगे दो पार्ट में, ब्रेक कर देंगे तो हमारी सेकेंड इक्वेशन आ जाएगी, ट्राइंगल और रेक्टेंगल का एरिया ब्रेक करके हमें, क्योंकि थर्ड इक्वेशन फाइंड करना है याद रखना। तो वी विल फाइंड द एरिया ऑफ द ट्रेपेजियम, एंड एरिया ऑफ द ट्रेपेजियम कैसे फाइंड करते हैं आपको फॉर्मूला मालूम है ना, एरिया ऑफ द ट्रेपेजियम इज इक्वल टू हाफ इंटू सम ऑफ द पैरेलल साइड्स इंटू द डिस्टेंस बिटवीन टू पैरेलल साइड्स, दैट इज एरिया ऑफ ट्रेपेजियम ओ ए बी सी इज इक्वल टू हाफ इंटू ओ ए प्लस बी सी, ये दोनों पैरेलल साइड है ना, ओ ए प्लस बी सी ब्रैकेट क्लोज इंटू, इन दोनों के बीच पैरेलल साइड पैरेलल लाइंस के बीच की डिस्टेंस क्या है, ओ सी या ए डी, तो मैंने ओ सी लिख दिया। ठीक है, अब ओ ए क्या है, यू, बी सी क्या है, V, यहां दिखाई दे रहा है BV है और C जीरो है, तो इसका मतलब BC will be V into OC, OC क्या है, टाइम T, yes OC is टाइम T, तो दिस इक्वेशन S is equal to half U plus V into T, क्लियर। अच्छा स्टूडेंट्स देखो, हमको फर्स्ट इक्वेशन मालूम है V is equal to U plus AT, फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन क्या है, v इज इक्वल टू u प्लस at, तो इससे क्या है at इज इक्वल टू v माइनस u, शिफ्ट किया मैंने, at इज इक्वल टू v माइनस u, यानी t इज इक्वल टू v माइनस u बाई a, यस t इज इक्वल टू v माइनस u और a आ जाएगा नीचे अपॉन a, पुट दिस वैल्यू ऑफ t हेयर इन दिस इक्वेशन, व्हाट यू विल गेट, s इज इक्वल टू हाफ U प्लस वी इन टू टी, टी की जगह हमने V माइनस यू बाई ए कर दिया। ठीक है, एट द प्लेस ऑफ दिस टी वी आर राइटिंग V माइनस यू अपॉन ए, क्लियर, ओके। अब क्या करते हैं, हम वन बाई टू ए को आगे कर दिया, तो दिस इज वन बाई टू इन टू ए, बचा क्या, U प्लस वी इन टू वी माइनस यू, तो इसको V प्लस यू कर ले, U प्लस वी या V प्लस यू एक ही बात होती है ना, तो V प्लस यू इंटू वी माइनस यू, यानी A प्लस बी इंटू ए माइनस बी, क्या होता है A स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर ना, तो V प्लस यू इंटू वी माइनस यू क्या हो जाएगा, V स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर, ठीक है ना, तो यानी S इज इक्वल टू वन बाई टू ए इंटू वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर, क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर क्या हो जाएगा, v स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर इज इक्वल टू एस इन टू टू ए, यानी टू ए एस, और फिर शिफ्ट किया हमने तो v स्क्वायर इज इक्वल टू यू स्क्वायर इधर जाएगा प्लस हो जाएगा, तो v स्क्वायर इज इक्वल टू यू स्क्वायर प्लस टू ए एस, ठीक है, दिस इज योर थर्ड इक्वेशन, और इस तरीके से ग्राफ मेथड से वी विल डेराइव ऑल थ्री इक्वेशन, ठीक है, कोई डाउट किसी को नहीं, एक बार फिर से बता रहा हूं कि तीनों इक्वेशन फर्स्ट सेकेंड थर्ड तीनों इक्वेशन को डेराइव करने के लिए हम इसी वेलोसिटी टाइम ग्राफ को बना के रखेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इनमें यू वी टी टर्म को एक्सप्लेन कर देंगे, और उसके बाद जब आपका डेरिवेशन शुरू होता है तो सेकेंड और थर्ड इक्वेशन में हम इस ट्रेपेजियम का कंप्लीट एरिया फाइंड कर लेते हैं, क्योंकि वेलोसिटी टाइम ग्राफ में एरिया ऑफ द शेडेड पोर्शन गिव्स द डिस्टेंस, और सेकेंड इक्वेशन के लिए इसको हम दो पार्ट में ब्रेक करेंगे, ट्रायंगल और रेक्टेंगल दोनों के एरिया निकाल करके सम करेंगे और सारी वैल्यूज पुट करेंगे, जबकि थर्ड इक्वेशन जो कि हमारी v स्क्वायर इक्वल टू यू स्क्वायर प्लस टू ए एस है, इसके लिए हम डायरेक्ट ट्रेपेजियम का फॉर्मूला यूज करेंगे, सारी वैल्यूज पुट करेंगे, टाइम निकालेंगे और फाइंड कर लेंगे। और फर्स्ट इक्वेशन का डेरिवेशन मैं बता चुका हूं, लेकिन पहले शुरुआत में ये डायग्राम तीनों में रहेंगे
और एक्सप्लेनेशन तीनों में सेम रहेगा। ठीक है, थैंक यू।